Hello everyone, welcome to the video lecture series of integrated circuits, and we were doing unit 4, which is digital integrated circuit design and latches and flip-flops. Subject code is KEC501. So in the previous lecture, we have seen the few review part of digital electronic system, in which we have studied about different type of gates. Then we have studied about the POS method, a product of some method, SOP form, a K-map, how to convert gray code into binary code and how to convert it back from binary to gray. Then we have also studied about the various logic circuits like combination and sequential circuit, under which we have seen the multiplexer, demultiplexer, encoder and decoder. Then also we have seen the sequential circuit, under which we have seen different type of latches as well as flip-flops, their characteristic equation, their touch table, and the characteristic equation of each flip-flop is very important to design the CMOS logic design, right? So in today's lecture, we'll discuss about the CMOS technology. What is CMOS technology basically, and what is a CMOS logic circuit, and how we can implement these designs to design a structure for different type of gates, flip-flops, multiplexer, right? So before that, let us introduce the CMOS logic design, CMOS logic family, kya hoti hai, kaise CMOS logic ko hum implement kar sakte hai. So firstly, digital IC technologies and logic circuit families hamare paas kaun kaun si hai? We have CMOS, then we have bipolar, we have bi-CMOS, we have GAS, right? So under bipolar, we have TTL or ECL gates, jo aap padhte ho apne second year mein, in which you studied about the TTL and ECL. Whereas CMOS technology mein jo hamare paas technology aati hai, what is that? First one is the complementary CMOS, which we have to study. Hame ye complementary CMOS study karna hai, because this unit include this topic, complementary CMOS and designing of various logic circuits using this complementary CMOS. Then also we have pseudo NMOS, we have fast transistor logic, then we have dynamic logic. Ye sare hamare CMOS ke andar hi aate hain, but hame jo study karna hai, that is only the complementary CMOS, right? Ab ye itni sari logic families hain, to kaise pata chalega ki kis application ke liye hame kaun si logic family ko choose karna hai? To wo kaise pata chalta hai? Har logic family ke apne kuch factors hote hain, aur it is depending upon the application ki jab us application ko hum design karte hain to hamara kaun se factor ko hame main focus karna hai, it depends on that. To wo factor kaun kaun se ho sakte hain? It can be logic flexibility, it can be speed of operation, it can be availability of the complex functions, it can be noise immunity, it can be cost, power dissipation, or it can be operating temperature, right? So ye sare factors hain jinke according hum apne CMOS technology ko choose karte hain, usi ke according application mein use implement karte hain, right? Now we need to discuss this complementary CMOS, kyunki yahi hame is unit mein aage further study karna hai. So basically complementary ya CMOS logic family kya hota hai? Complementary MOS, CMOS jise hum bol rahe hain, complementary MOS aur CMOS को दोनों ही चीज चाहिए होती है. क्या? एक PMOS चाहिए, एक NMOS चाहिए. एक PMOS FET एंड NMOS FET की रिक्वायरमेंट होती है फॉर देयर लॉजिक गेट्स टू बी रियलाइज्ड. मतलब एक CMOS को डिजाइन करने के लिए हमें PMOS एज वेल एज NMOS दोनों की रिक्वायरमेंट होती है, राइट? ये जो कंसेप्ट है CMOS का, ये कब इंट्रोड्यूस हुआ? इट वॉज इंट्रोड्यूस इन 1963 बाय फ्रांक वैनलेस एंड काय तांग शाह ऑफ फेयरचाइल्ड. मतलब फेयरचाइल्ड कॉर्पोरेशन में के ही साइंटिस्ट ने इसे भी इंट्रोड्यूस किया. आल्सो फेयरचाइल्ड कॉर्पोरेशन इंट्रोड्यूस 741 आईसी ओपैम, राइट? और इस जो सीमोस आईसी है, इसके फीचर्स क्या थे? इट हैज वेरी लो पावर डिसिपेशन, मॉडरेटली फास्ट स्विचिंग स्पीड, इसकी स्विचिंग स्पीड बहुत फास्ट थी. द ज्योमेट्रिक सिंप्लिसिटी ऑफ सीमोस इंटीग्रेटेड सर्किट फैसिलिटेट्स द एप्लीकेशन ऑफ कंप्यूटर एडेड डिजाइन टूल. दैट मीन्स जो इसकी ज्योमेट्री थी डिजाइनिंग की, वो भी बहुत सिंपल थी, कॉम्प्लेक्स नहीं थी, राइट? सो दीज आर द फ्यू फैक्टर्स, फ्यू फीचर्स जिसकी वजह से सीमोस आईसी टेक्नोलॉजी को बहुत ज्यादा पॉइंट मिले कि इसे इंट्रोड्यूस करना चाहिए. सो बेसिकली सीमोस टेक्नोलॉजी में करते क्या है? इससे पहले आपने FET स्टडी किया होगा, N चैनल FET, P चैनल FET, then you have studied about the MOSFET, enhancement MOSFET, depletion region, and बहुत सी चीजें आपने स्टडी की हैं.
सो बेसिकली जब हमने मॉस्फेट स्टडी किया तो यू मस्ट नो कि मॉस्फेट आप एन चैनल मॉस्फेट डिजाइन करते थे, देन यू डिजाइन पी चैनल मॉस्फेट. बट इन द केस ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री मॉस्फेट्स या कॉम्प्लीमेंट्री मॉस में क्या होता है कि एक ही सबस्ट्रेट के ऊपर, अदरवाइज मॉस्फेट में आप क्या करते हो, जब एन चैनल डिजाइन करते हो तो एन चैनल डिजाइन करते हो, सिर्फ पी के लिए सिर्फ पी करते हो. बट इन द कॉम्प्लीमेंट्री मॉस्फेट्स आप एक ही सबस्ट्रेट पे दोनों चैनल्स को डिजाइन करते हो, डिफ्यूज करते हो, राइट. एक ही सबस्ट्रेट होगा, उसी पे हमने एन चैनल भी डिजाइन किया है, उसी पे हमने पी चैनल भी फैब्रिकेट किया है. सो एक ही सबस्ट्रेट पे जब हम दोनों को फैब्रिकेट करते हैं तो वो जो हमारा सर्किट बनता है वो हमारा बेसिकली कॉम्प्लीमेंट्री मॉस और सी मॉस होता है, राइट. सो जब हम एक सबस्ट्रेट पे दोनों ही चैनल्स को डिफ्यूज करते हैं तो वो हमारा क्या बन जाता है, वो हमारा कॉम्प्लीमेंट्री सीमॉस बन जाता है. सो जैसे कि हमने यहाँ डायग्राम में शो कर रखा है, एक ही सबस्ट्रेट है लेकिन उसी में एन चैनल भी है, उसी में पी चैनल भी है, राइट. सो वी हैव डिफरेंट सीमॉस लॉजिक फैमिलीज, बहुत सारी सीरीज है हमारे पास जो मार्केट में आ चुकी है. जैसे कि ओरिजिनल सीमॉस था हमारा, उसमें प्रीफिक्स 40 था, एग्जाम्पल 4009. देन पिन कंपैटिबल विद टीटीएल, जो टीटीएल के साथ कंपैटिबल है, इट इज 74C. जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, बहुत सारे नंबर्स के आते हैं, तो 74H04. सिमिलरली वी हैव हाई स्पीड एंड पिन कंपैटिबल विद टीटीएल अंडर विच वी हैव 74HC. हाई स्पीड एंड इलेक्ट्रिकली कंपैटिबल विद टीटीएल 74HCT, नंबर कौन सा है, 74HCT04. वेरी हाई स्पीड एंड पिन कंपैटिबल विद टीटीएल, देन वी हैव वेरी हाई स्पीड एंड इलेक्ट्रिकली कंपैटिबल विद टीटीएल. डिफरेंट सीमॉस आ चुके हैं डिफरेंट कंपैटिबिलिटी के साथ, right. Then we have advanced high speed and pin compatible with TTL, advanced high speed and electrical compatible with TTL, fast and electrical compatible with TTL, then we have fast and electrical compatible with TTL VUH, right. So ye sare kya hai, CMOS ki series hai jo invent hui hai with different applications and compatibility with the TTL gates, right. Ye inke prefix hai aur ye example diye hai sabke ek ek ki kahan kahan hamare CMOS logic families use ho rahi hai. सो ये यूनिट क्या डिसाइड कर रहा है, इस यूनिट में बेसिकली हमें सीमॉस के बारे में पता होना चाहिए कि व्हाट इज सीमॉस एंड हाउ वी कैन डिजाइन सीमॉस फॉर डिफरेंट लॉजिक फैमिलीज, डिफरेंट लॉजिक सर्किट्स, गेट्स, कॉम्बिनेशनल सर्किट्स, सिक्वेंशियल सर्किट्स, कैसे हम सीमॉस डिजाइन कर सकते हैं, राइट. सो अब उसकी डिजाइनिंग के लिए हमें क्या क्या चाहिए वो पढ़ते हैं. सो सीमॉस से पहले हमें मॉस्फेट के बारे में पता होना चाहिए कि मॉस्फेट क्या है. इट इज अ स्विच, ठीक है, एक स्विच की तरह अगर हम इसे काम कराते हैं तो बेसिकली मॉस्फेट स्टैंड्स फॉर मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर. और इसे हम क्यों यूज करते हैं, इट इज यूज्ड टू डायरेक्ट एंड कंट्रोल लॉजिक सिग्नल्स इन द आईसी डिजाइन. कंट्रोल और डायरेक्ट करने के लिए हम लॉजिक सिग्नल्स को यूज करते हैं आईसी डिजाइन में मॉस्फेट को, राइट. ये क्या है, इसमें हमारे पास मॉस्फेट में क्या होता है, दो टाइप के मॉस होते हैं, एक एन मॉस एक पी मॉस होता है. और ये वोल्टेज कंट्रोल स्विचेस होते हैं. व्हाई, बिकॉज वी नो दैट कि मॉस्फेट्स आर दी वोल्टेज कंट्रोल स्विचेस, क्योंकि वो वोल्टेज के थ्रू ही कंट्रोल करते हैं हम उसे. और मॉस्फेट में हमारे पास फोर टर्मिनल्स होते हैं, गेट, सोर्स, ड्रेन एंड सबस्ट्रेट, यू ऑलरेडी नो दैट. बट वेन वी टॉक अबाउट कॉम्प्लीमेंट्री मॉस और सी मॉस, हम यहाँ पर दो टाइप के मॉस्फेट यूज करते हैं लॉजिक नेटवर्क को क्रिएट करने के लिए. वन इज द एन मॉस एंड सेकेंड वन इज द पी मॉस. सो अब हमें जब कॉम्प्लीमेंट्री मॉस, मतलब हमें जब सी मॉस डिजाइन करना है तो हमारा सारा का सारा फोकस कहाँ होना चाहिए, एन मॉस और पी मॉस पर. तो जब भी हम सी मॉस डिजाइनिंग की बात करें तो दो ही चीजें हमें माइंड में रखनी है कि एन मॉस कैसा होगा, पी मॉस कैसा होगा, एन मॉस कब वर्क करेगा, पी मॉस कब वर्क करेगा. तो लेट अस सी दिस एन मॉस एंड पी मॉस, राइट. सो बिफोर दैट, सीमॉस के एडवांटेज क्या है, हमारी जो नॉर्मल सर्किट डिजाइनिंग है, बायपोलर लॉजिक सर्किट्स हैं, उनके ऊपर जो सीमॉस लॉजिक फैमिलीज हैं उनके क्या एडवांटेजेस हैं. सीमॉस लॉजिक सर्किट्स डिसिपेट मच लेस पावर देन द बायपोलर लॉजिक सर्किट, बहुत कम पावर डिसिपेट करते हैं. सो ये एक एडवांटेज हो गया. वन कैन पैक मोर सीमॉस सर्किट्स ऑन अ चिप एज कम्पेयर टू बायपोलर सर्किट्स, मतलब एक चिप पर ज्यादा सीमॉस सर्किट आ सकता है. दैट मीन्स यू कैन से जो साइज रिडक्शन है वो हमें मिलती है विद द हेल्प ऑफ सीमॉस टेक्नोलॉजी. द नेक्स्ट पॉइंट इज द हाई इनपुट इम्पीडेंस ऑफ मॉस ट्रांजिस्टर अलाउज द डिजाइनर टू यूज चार्ज स्टोरेज एज अ मीन्स फॉर टेम्परेरी स्टोरेज ऑफ इन्फॉर्मेशन इन बोथ द लॉजिक एंड मेमोरी सर्किट्स. दैट मीन्स सीमॉस टेक्नोलॉजी हमें टेम्परेरी स्टोरेज की ऑप्शन भी प्रोवाइड करता है,
Right. The feature size of the MOS transistor has decreased over the year. This permits very high level of integration. Obviously, जब size reduction हुआ है, size कम होने की वजह से जो level of integration है, it has been increased over the years. ठीक है, the level of integration इसीलिए हमारा increase हो चुका है. What is level of integration? We have already discussed in our first topic of CMOS कि level of integrations क्या होते हैं कि जितने ज़्यादा components हम एक single chip पे integrate कर सकते हैं तो वो integration level जो है वो increase होता चला जाता है over the years, right? Now let us see कि NMOS क्या है, PMOS क्या है, क्या symbol होते हैं. So first of all NMOS देखते हैं. NMOS, right? N means negative. Obviously MOS is the metal oxide semiconductor और ये symbol है हमारे NMOS का. सिंपल है, ये हमारा ड्रेन है, दिस इज सोर्स, ये गेट है, ये सर्कल में हमने बना दिया है. सो नाउ दिस इज माय एनमॉस. ठीक है, सिमिलरली ये हो गया हमारा पीमॉस. पीमॉस में भी अगेन सोर्स, ड्रेन, गेट है, बट एक डिफरेंस क्या है दोनों में कि जो एनमॉस है वो गेट जो है वो सिंपल गेट है, लेकिन पीमॉस में जो गेट है वो इन्वर्टेड गेट है. मतलब गेट पे जो भी हम वैल्यू देंगे, जो गेट का इनपुट है यहाँ पर एक नॉट लगा हुआ है, तो दैट मींस अगर हम यहाँ पर वन देंगे तो ये क्या हो जाएगा, जीरो. अगर जीरो देंगे तो ये क्या हो जाएगा, वन. इसी को हमने ग्राफिकली रिप्रेजेंट किया है कैसे. अगर मान लेते हैं कि ये एक स्विच की तरह काम कर रहा है, एन मॉस एक स्विच की तरह काम कर रहा है, तो हमने यहाँ पर एक स्विच बना दिया. अगर इस गेट पे हमने जीरो दिया, अगर इस गेट पे हमने जीरो दिया तो ये ऑफ रहेगा, ठीक है, लेकिन अगर हमने इसे वन दिया तो ये ऑन हो जाएगा, ठीक है. बट पीमॉस के केस में क्या होगा, जब हमने जी पर जीरो देंगे तो ये क्या कर देगा, ये वन कर देगा, क्योंकि यहाँ नॉट है, ये वन होने पर ये स्विच ऑन हो जाएगा. लेकिन जब हमने जी पर जीरो दिया, सॉरी, जब हमने जी पर वन दिया तो ये नॉट उसे क्या कर देगा, उसे जीरो कर देगा और ये स्विच हमारा ऑफ हो जाएगा, राइट. सो दैट मीन्स जो एन मॉस है वो ऑन कब रहता है, व्हेन गेट पर आप इनपुट देते हो वन, और पी मॉस ऑन कब रहता है, जब गेट पे आप इनपुट देते हो जीरो. सो एनमॉस कब ऑन रहेगा, वन के लिए, और पीमॉस कब ऑन रहेगा, जीरो के लिए. इसीलिए हमने यहाँ पर दो लाइंस लिखी हैं. फर्स्ट लाइन इज एनमॉस इज स्ट्रॉन्ग इन पासिंग लॉजिक जीरो. मतलब एनमॉस बहुत स्ट्रॉन्ग है लॉजिक जीरो को पास करने में. क्यों, क्योंकि लॉजिक जीरो को वो पास ही नहीं होने देता. क्यों, क्योंकि लॉजिक जीरो को जैसे ही जाएगा, लॉजिक जीरो होते ही ये स्विच हमारा क्या है, ऑफ हो जाएगा, तो वो पास ही नहीं हो पाएगा. तो इट इज स्ट्रॉन्ग इन पासिंग लॉजिक जीरो. सिमिलरली पीमॉस किसको पास नहीं होने देता, वो वन को पास नहीं होने देता, क्योंकि जैसे ही हम यहाँ वन देते हैं ये जीरो होने की वजह से ये ऑफ हो जाता है स्विच, ठीक है. तो इसीलिए ये स्ट्रॉन्ग है इन पासिंग लॉजिक वन, क्योंकि वन देते ही ये स्विच जो है वो ऑफ हो जाता है और वो पास नहीं हो पाता. तो इसीलिए हमने यहाँ पर ये दो लाइन्स लिखी है, एनमॉस इज स्ट्रॉन्ग इन पासिंग लॉजिक जीरो एंड पीमॉस इज स्ट्रॉन्ग इन पासिंग लॉजिक वन, right? So this is all about the basic of CMOS technology. If you have any query regarding this topic, you can post your question in the comment box. Thank you so much.